हेलो गाइस, आज आए हम खेत पर सुबह सुबह के टाइम में। और गाइस खेत में पानी चल रहा है, गेहूँ बो रखे हैं हमारे गाइस। और गाइस लाइक नहीं करते हो, कमेंट किया करो और फॉलो करो गाइस। और गाइस देखिए, ये अपना खेत है, गेहूँ बो रखी है। और गाइस ये देखो, इधर धनिया और ये है गाइस पालक। गाइस ये देखो, धनिया पालक है गाइस। अब मैं धनिया तोड़ूंगा गाइस, क्योंकि दाल बन रही है खेत पर। आज पापा ने बनाई है, जो धनिया तोड़ के ले जा रहा हूँ गाइस। गैस देखिए, हम धनिया तोड़ रहे हैं। बस देखिए, और गाइस लाइक करो, अपने भाई को सपोर्ट करो यार। सपोर्ट नहीं करते अब गाइस, आपके भाई को सपोर्ट किया करो यार, फॉलो तो करो। गाइस धनिया तोड़ रहा हूँ मैं। और गाइस देख सकते हैं, अभी तक धनिया नहीं टूटा है। और गाइस क्या कर रहे हो आप? सब बढ़िया, अच्छे तो होंगे। गाइस अब जा रहा हूँ पापा के यहाँ पास में, धनिया देना है। दाल बनाई है, दाल बाटी आज को खेत पर, इसलिए गाइस धनिया तोड़ के लाया हूँ मैं अभी। ये है पापा। गाइस देखो, गाइस लाइक करो, कमेंट करो, फॉलो करो। और गाइस ओके बाय, अगले ब्लॉग में मिलते हैं।